दोस्तों ये देखिए, ये सब चारों बोल्टों को हमने टाइट करने के बाद अब ये देखिए बिल्कुल फ्री पानी की तरह चल रहा है। अब इसको मैं प्लग में लगा करके आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये तार लगा दिया इसमें प्लग के अंदर। अब इसको ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए बिल्कुल साउंड लेस हो गया, साउंड ख़त्म हो गया। अब देखिए बंद करने पर पहले घड़-घड़ की आवाज़ आती थी। ये देखिए बंद किया, कोई आवाज़ नहीं है। आप देख सकते हैं, बंद किया कोई आवाज़ नहीं है, फिर चालू किया कोई आवाज़ नहीं है। पहले चालू करने पर भी आवाज़ आती थी, बंद करने पर भी। ये देखिए, तो कुल मिलाकर दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें। दोस्तों एक बार ये पंखड़ी लगा कर भी चला के दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए लगा दिया है और इसको ऑन कर रहा हूँ। ये देखिए कोई साउंड नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इसरार बेनिफिट्स फॉर ऑल पीपल्स यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है यह 18 इंची का एग्जॉस्ट मोटर है कूलर का, और इसमें एक बुरी तरह साउंड आ रही है और जिसकी वजह से ये परेशान हो चुके हैं। और कई बार इन्होंने दूसरे मैकेनिक को दिखाया और वो लोग पैसे ले लेते, लेकिन काम को ठीक प्रॉपर तरीके से नहीं करके देते हैं। तो आज ये मेरे पास आया है और आइए देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और कैसे सॉल्व करेंगे। ये खट की आवाज़, रुक जाना, मोटर का रुक जाना चलते चलते, और जब ये ब्लेड लगा देते हैं, ब्लेड लगाने के बाद में और ज़्यादा ये जैसे स्टार्ट करते हैं तो मोटर थोड़ी सी स्टार्ट होती है और थोड़ी देर चलने के बाद घड़ की आवाज़ आती है स्लो करने पर, और फिर रुक जाया करती है। और कई बार होता है कि बिल्कुल ही रुक जाती है चलते चलते। तो ये सारी प्रॉब्लम्स का क्या हल है, क्या सॉल्यूशन है, वो ही बताने वाला हूँ। बने रहें मेरे साथ, देखते रहें इस वीडियो को। देखिए सबसे पहले ये मोटर हमारे पास है, मैंने बोल्ट वोल्ट खोल लिया, लेकिन फिर भी ये अभी तक ये सेटिंग बाहर नहीं किया है। तो इसको ऑन करके मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए जैसे इसको ऑन किया और देखिए आवाज़ एक बुरी तरह आ रही है, और फिर चालू करते हैं, फिर आवाज़ खटक आती है। और जैसे ही ब्लेड हम लगा देते हैं तो और ज़्यादा आवाज़, जब लोड पड़ता है तो और ज़्यादा आवाज़ आने लग जाती है, और ज़्यादा आवाज़ आने लग जाती है। फिर से एक बार सुन लीजिए। देखिए ये चलने के बाद ये देखिए ये आवाज़ आती है और रुक भी जाती है। तो बड़ी परेशानी होती है जब रात को आप चालू करके रखते हैं और फिर रात को 10-11 बजे रुक जाए, तो फिर कितनी परेशानी आती है। देखिए अब इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले अब इसका स्टड तो मैंने खोल लिया है, इसको करंट से निकाल लिया बाहर। अब इसमें देखिए प्रॉब्लम कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन मेन चीज़ है ये इसका जो बीमारी है, पकड़ने की बात है कि इसमें क्या दिक्कत है। अब दिक्कत ये है, देखिए यहाँ बैरिंग भी ठीक है, इधर भी आप देखते हैं ये भी बैरिंग ठीक है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है। ये देखिए एक साउंड आ रही है। ये देखिए ये इसका मतलब इसके शाफ्ट में चाल है, बेरिंग और शाफ्ट में चाल है। इस चाल को कैसे ख़त्म करेंगे, जिसकी वजह से ही ये टक की आवाज़ आती है। और जैसे हम स्टार्ट करते हैं तो ये साइड में जा कर के इसका जो रोटर है स्टेटर में टच हो जाता है, तो ये रुक भी जाती है और गूं गूं की आवाज़ भी करती है और फिर चलती नहीं है। तो इस प्रॉब्लम को दूर कर देंगे, ये बिल्कुल सही हो जाएगी। ये देखिए ये टक की आवाज़ जो आ रही है, बेरिंग दोनों तरफ की ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए इसको ऐसे उठाया और पलटी किया और ऐसे ज़मीन पर मारेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ये देखिए ये बाहर आने लगा। इसको हम बाहर ले लेते हैं, 1 मिनट हम ज़मीन पर ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ जो काउंटर है इस पर चोट ज़्यादा सही से नहीं लग पा रहा है। ये देखिए दोस्तों बाहर ले लिया। इसको कैसे ज़मीन पे ऐसे हल्का 2-3 बार मारेंगे आप तो ये बाहर हो जाएगी। ये देखिए ये रोटर के साथ ये बाहर हो गया। ये कनेक्शन को देखिए हम छुड़ाएंगे नहीं, कनेक्शन भी वैसे ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो एक कनेक्शन अलग भी कर सकते हैं। ये देखिए हमने आराम से इसको बाहर ले लिया। अब इसको हमने करना क्या है, ये देखिए ये हमारा सब कुछ ठीक है, इधर कोई दिक्कत नहीं है। बाहर वाला भी, इधर भी हम कुछ नहीं करेंगे, बस मेन काम हमारा यहाँ पर है। तो ये देखिए इसमें हम काम करेंगे। दोस्तों ये देखिए पहले हम बेरिंग को थोड़ा नीचे करते हैं इसको। ये देखिए पहले नीचे करते हैं ताकि इसकी जो ऊपर की ये नीचे इसलिए कर रहे हैं, देखिए ये नीचे करने के बाद पहले ये इसी पोजीशन पे था, आप देख रहे हैं ये बिल्कुल फ्री है। और ये देखिए ये जो प्ले जो देख रहे हैं ना आप, यहाँ देखिए नज़दीक से दिखाता हूँ।
ये देखिए ये जो प्ले है, इस प्ले के कारण ये सारी प्रॉब्लम है। ये क्या होता है, जैसे हम करंट देते हैं तो मैग्नेट जब बनाता है तो ये मैग्नेट स्टेटर ये रोटर को स्टेटर में जाके चिपका देता है, जिसकी वजह से ये रुक जाती है। ये जो प्ले है, इतना ही प्ले इस स्टेटर और रोटर के बीच में होता है, तो जाकर टच होने की वजह से रुक जाती है। और जब हम प्ले को ख़त्म कर देंगे तो ये बिल्कुल फ्री चलेगी और बीच में चलेगी। तो अब इसको हम पहले नीचे करके यहाँ रेगमाल मारेंगे ताकि बेरिंग को बाहर निकालें, फिर इसका सोल्यूशन देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसको हम ऐसे रेगमाल का टुकड़ा लेंगे और इसके ऊपर इस रगड़ देंगे इसको, ताकि ये पेंट वेंट है तो साफ़ हो जाए, कचरा रहे तो साफ़ हो जाए। बस अगर नहीं है कोई कचरा तो कोई दिक्कत नहीं, साफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए दोस्तों, इसको साफ़ कर दिया और थोड़ा सा इसमें ऑयल, मोबिल ऑयल लगा देते हैं ताकि ये निकलने में आसानी हो। ये देखिए दोस्तों, बेरिंग निकालने के लिए ऐसे हाथ में रखेंगे और थोड़ा थोड़ा यहाँ चोट मारेंगे। अगर आपके पास पुलर है तो पुलर से भी निकाल सकते हैं, और नहीं तो इसको पलट करके और यहाँ हल्का हल्का छेनी मारेंगे तो भी निकल जाएगा। और देखिए ये ऐसे निकल गया, इजी निकल गया। अगर टाइट है तो यहाँ थोड़ा सा मारने से निकल जाएगा। अब दूसरी बात कि ये देखिए, अब इसमें शाफ्ट में क्या प्रॉब्लम है आप देख सकते हैं। 1 मिनट, ये देखिए शाफ्ट में ये देखिए ये कट चुका है, यहाँ आप देख सकते हैं। ये देखिए इधर आप देखिए, ये प्लेन है, एक तरफ बिल्कुल प्लेन है और ये दूसरी तरफ ये कट चुका है। ये कटने की वजह से इसमें प्ले हो गया है। अब इस पर क्या करेंगे, हम एक टीन का पतरा लेंगे और बीच में डाल करके इसका ये कटिंग एरिया को कवर करेंगे और फिर ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और एक बेयरिंग भी ये बदल देंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा सा इसमें भी प्ले हो चुका है। एक नया बेयरिंग भी लगाएंगे। ये देखिए नया बेयरिंग ले लिया 6202 नंबर का, ठीक है दोस्तों। वैसे इसका सही तरीक़ा तो ये था कि इसके ऊपर थोड़ा सा वेल्डिंग का माल चढ़ाया जाए और फिर लेथ मशीन पे इसको कटवाया जाए और फिर इसका फिक्स किया जाए, या ये शाफ्ट दूसरी बदल दिया जाए। चूँकि अभी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, ना शाफ्ट बदला जा सकता है ना लेथ मशीन का काम होगा, तो अब इसमें हम जुगाड़बाजी कर रहे हैं। तो देखिए जुगाड़बाजी में एक ये 5 सूत का वाशर हम लेते हैं। अगर थोड़ा सा इससे अंडर 4.5 सूत का वाशर हो तो जा कर के यहाँ पर टिक जाएगा, लेकिन चूँकि ये पार हो जा रहा है यहाँ से, देखिए जहाँ बेरिंग बैठेगी वहाँ से ये पार हो जा रहा है। तो अब हमें क्या करना होगा, ये 5 सूत का वाशर है, 4 सूत 4.5 सूत का नहीं है हमारे पास, 4 सूत का है जो कि छोटा पड़ रहा है। तो अब 5 सूत का वाशर यहाँ आकर के टिक रहा है। देखिए ये यहाँ पर ओवर है तो यहाँ आकर टिक रहा है, तो इसको हम ये लगाएंगे, फिर दूसरा एक और लगाएंगे, ये देखिए, और इसी तरह इसमें हम और लगाएंगे जब तक यहाँ ना आ जाए। अब देखिए ये यहाँ आने के बाद में, अब यहाँ आने के बाद में अब पतरा, चूँकि मैंने बोला था ऐसे टीन का पतरा ले करके वो भी लगा देंगे, लेकिन जो इसका ठोकर है ये भी ख़राब हो चुका है, तो टीन का पतरा लगाएंगे फिर वो धीरे धीरे निकल जाएगा। तो अब उसको रोकने के लिए ये इतने सारे वाशर हम लगा देंगे। और लगाने के बाद में ये देखिए ये लगाया, और अब इसको टीन का पतरा को छोटा सा ले करके और यहाँ पर मैं रख देता हूँ। और फिर ये लास्ट वाला वाशर एक यहाँ पर मैं यहाँ इसमें लगा देता हूँ। ये देखिए ये यहाँ पे आ गया, और अब ये बेरिंग थोड़ा सा आगे भी हो जाएगा और इसकी चाल भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये देखिए ये यहाँ पर रख करके और इसमें ठोक देते हैं। अब ये देखिए दोस्तों, इसको ऐसे रखा और इसको आराम से इसमें ऐसे बिठा देते हैं, ये बेरिंग हमारा सेट हो जाएगा। ये देखिए ये आ गया, और अब जब बॉडी में बिठाएंगे तो अपने आप ही ये जगह पकड़ लेगा। फिर भी आपको दिखा दे रहा हूँ मैं। ये देखिए एक पुरानी बेरिंग लेंगे और इसके ऊपर रख कर के और ऐसे इसको ठोक देंगे। ये देखिए ये निकाल दिया पुरानी वाली को, और ये अब अपनी जगह बिल्कुल ये सेट हो गया। देखिए बेरिंग और ये वाशर के साथ एकदम सेट हो गया। अब ये कहीं नहीं हिलने वाला। अब इसको हम लगा देते हैं, फिर देखते हैं। ये देखिए दोस्तों बिल्कुल फिट हो गया और इसकी प्ले भी ख़त्म हो गई। अब हम इसको फिट करते हैं, देखते हैं फिर आवाज़ ख़त्म हो रही है या नहीं हो रही है। ये देखिए ये यहाँ से वायर को ले लिया और पहले इसके अंदर थोड़ा सा, ये देखिए थोड़ा सा इसमें इंसर्ट कर लिया, और ये यहाँ रखने के बाद में ये वायर को आराम से यहाँ से बाहर ले लिया। ये देखिए सारे ज्वाइंटें बाहर आ गए, कोई भी खोला नहीं, कुछ भी नहीं। और अब इसको सेट कर रहे हैं।
ये देखिए ये लिया, और अब इसमें स्टड जो है इधर से स्टड डालते हैं। ये देखिए स्टड आराम से यहाँ से डाला, और ये एक नट इसका फिट कर लेते हैं। फिर सामने का ये तो मैंने कई वीडियो पहले बना दिए हैं कि कैसे स्टड और इसकी फिटिंग सेटिंग कैसे होती है, वो चीज़ फिर भी यहाँ पर आप थोड़ा सा देख लीजिए। ये लीजिए, यहाँ पर ये लिया आमने सामने का स्टड लिया, और इसको ये देखिए अब थोड़ा थोड़ा टाइट करेंगे इसको। दोस्तों इसी तरह चारों बोल्टों को आमने सामने के टाइट करेंगे, और थोड़ा थोड़ा यहाँ चोट मारेंगे। ये बिल्कुल ये देखिए बैठ गई, सेट हो गई। और अब ऊपर से इसको थोड़ा सा ऐसे मार लेंगे, ये सेट हो जाएगी। ठीक है।